हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एचजी रॉयल वर्क यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हमारे पास है यूनिकॉर्न, जो कि काफी दूर से हमारे पास आई है और इसमें स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है। 2-3 बार स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट डलवाई, बट फिर भी इसका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हो रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट को टाइट करते हैं तो हैंडल जाम हो जाता है और लूज करते हैं तो इसमें डग ज्यादा रहती है। तो अभी एक बार यहाँ पे आपको दिखा देते हैं हैंडल जो है इसमें कितना ज्यादा डग है। आप देख सकते हो बेरिंग पूरी तरह खराब हो चुके हैं और बाइक जो है वो पूरी तरह लहरा रही है। आप देख सकते हो यहाँ पे पूरी तरह जाम है हैंडल। फटाफट इसका फ्रंट टायर और शॉकर वगैरह को ओपन करके इसका स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट को ओपन कर लेते हैं। तो यहीं पे फ्रंट साइड पूरा ओपन कर लिया है और वाइजर को भी हमने ओपन पहले से ही कर दिया था ताकि इसमें स्क्रैचेस ना पड़े। और यहीं पे आप देख सकते हो ये जो मेन लोअर टी है इसको जैसे हम चेक करते हैं तो पूरी तरह बेरिंग इसका खराब हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसके ऊपर की साइड एक चेक नट आती है जिसको हम ओपन कर लेना है। अब इसमें पहले भी 2-3 बार स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट डाल दी गई थी, प्रॉब्लम जो है वो सोल्व नहीं हो पाया, इसकी वजह से वापस अभी हम ओपन कर रहे हैं। तो यहाँ पे इसको रख देते हैं और यहीं पे इसका डस्ट रबर भी टूट चुका है। आप देख सकते हो अगर आप स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट चेंज कर रहे हो तो इसका डस्ट रबर अगर टूटा हुआ है तो इसको हमें रिप्लेस कर देना चाहिए। तो यहीं पे इसको भी हम रिप्लेस करेंगे। इसको भी रख देते हैं साइड में। और यहीं पे स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट की हालत आप देख सकते हो। यहीं पे स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट में ग्रीस भी हमें अच्छी क्वालिटी का यूज करना चाहिए। तो इसको भी हम रख देते हैं साइड में और नीचे का भी लोअर टी को हम बाहर निकाल लेते हैं। यहीं पे ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोअर टी बोलते हैं, जो कि नीचे की साइड रहता है। और यहीं पे इसमें आप देख सकते हो ये वाला पार्ट जो है वो यहीं से पूरी तरह कट चुका है। ये वाला पार्ट पॉलिश रहना चाहिए, बट इसमें आप देख सकते हो ये वाला पार्ट जो है वो काफी ज्यादा कट चुका है। ऊपर की साइड से इसका चूड़ी भी डैमेज हो चुका है। तो हम ये वाला जो टी है इसको जब भी हम स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट चेंज करते हैं तब इसको चेक करना चाहिए। तो हम ये वाला जो लोअर टी है इसको हम चेंज करेंगे, क्योंकि काफी बार 2-3 बार जो है वो स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट डाला गया है कस्टमर ने, बट फिर भी इसका सोल्यूशन नहीं आया है। लोअर टी और स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट को रिप्लेस करके फटाफट इसको करते हैं फिटिंग। तो यहीं पे हमारे पास होंडा का जेन्युइन लोअर टी है, जिसका अनबॉक्सिंग का वीडियोस अगर आपको देखना है तो यहीं पे आई बटन पे आपको मिल जाएगा, वहीं से जाके देख सकते हो। और इसमें एक लोअर टी रहता है और यहीं पे एक नीचे का साइड का कॉन्सेप्ट रहता है और छर्रा का किट मिल जाता है साथ में। तो यहीं पे आप देख सकते हो और नया और पुराना में कितना फर्क नजर आ रहा है। यहीं पे आप देख सकते हो ये वाला पार्ट पूरा प्लेन है और यहीं पे इसमें काफी ज्यादा डैमेज हो चुका है और इसका चूड़ी भी खराब हो चुका है। और काफी बार क्या होता है नीचे वाला स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट है ना लूज बैठता है, तो वो भी टाइट बैठना चाहिए। अगर ये वाला नीचे वाला लूज बैठ रहा है तो भी हमें इसी तरह का प्रॉब्लम में हमें इसको रिप्लेस करना पड़ेगा, या तो फिर थोड़ा इसको शॉर्ट लगा के इसको टाइट बिठाना पड़ेगा। तो अभी हम इसकी प्राइस यहीं पे आपको दिखा देते हैं। 1838 रुपीज प्राइस है। और स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट जो है हम ये वाला यूज करने वाले हैं, हीरो का जेन्युइन, जिसमें जो छर्रा का किट पूरा साथ में आता है। 420 रुपीज प्राइस है और पार्ट नंबर वगैरह आप देख सकते हो। तो यहाँ पे स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कौन सा बेरिंग जो है वो कहाँ पे लगेगा। तो यहाँ पे दो तरह का दो छर्रा की रिंग मिल जाएगी, दोनों ऊपर नीचे सेम ही आता है, तो सेम दोनों ऊपर नीचे लग जाएगा। और यहीं पे ये वाला जो है वो इसमें अंदर की साइड एक में छोटी रहती है और एक में बड़ी रहती है। नीचे की साइड का ये वाला पार्ट बड़ा रहेगा, वो लोअर टी में लगेगा, जो कि यहाँ पे ऑलरेडी पहले से ही जो नया हम लाए हैं उसमें लगा हुआ ही है, तो इसको हमें लगाने की जरूरत नहीं है। बट ये वाला जो है वो ऊपर की साइड लगेगा। इसमें ये जो नीचे वाला पार्ट है वो छोटा है, ये वाला ऊपर साइड लगेगा। और इसमें अंदर का जो पार्ट है वो भी छोटा वाला है, तो इसमें जो छोटा वाला पार्ट है वो ऊपर की साइड लगेगा, बड़ा वाला जो पार्ट है वो नीचे की साइड लगेगा।
लोअर टी फिटिंग हो चुका है और जब भी हम इसको टाइट करते हैं तब थोड़ा सा टाइट हमें रखना है, क्योंकि ये सारा अभी वेट आएगा हैंडल का और होकर वो सभी फिटिंग होगा तब थोड़ा वेट बढ़ जाएगा, तो इसके हिसाब से हमें थोड़ा सा टाइट रखने का है। तो स्टेयरिंग कॉन्सेप्ट हमारा कंप्लीट फिटिंग हो चुका है। अभी इसमें यहीं पे आपको प्ले वगैरह दिखा देता हूँ। अभी हैंडल पूरा फ्री हो चुका है, आप देख सकते हो। यहीं पे हम आगे और पीछे का ब्रेक लगा के रखेंगे और आगे से हमें प्ले चेक करना है। थोड़ा सा भी प्ले नहीं है और हैंडल भी पूरा फ्री हो चुका है, आप देख सकते हो। अभी हम जैसे हम बीच में रखेंगे तो तुरंत हैंडल जो है वो घूम जाएगा। इस साइड अगर बीच में रखेंगे तो इस साइड आ जाएगा। तो अगर हैंडल टाइट होगा तब भी बाइक जो है वो पूरी तरह लहराएगी। हैंडल बिल्कुल फ्री रहना चाहिए। तो इसी तरह का प्रॉब्लम अपनी बाइक में भी है, तो आप इसी तरह स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट और लोअर टी को चेक करके आप सोल्व कर सकते हो। स्प्लेंडर की स्टीयरिंग कॉन्सेप्ट के बारे में आगे भी हमने वीडियोस डाला है कैसे चेंज करें, तो उसका भी आपको आई बटन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वैसे जाके वो भी देख सकते हो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारी चैनल पे ऐसे ही टेक्निकल वीडियोस आते ही रहते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं एक नए मजेदार वीडियो के साथ। ओके दोस्तों, बाय बाय।